हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज की वीडियो में आप लोगों को बताएंगे कि ब्रेक काम नहीं करता हो तो ब्रेक काम ना करता हो या बरसात में जैसे कि ब्रेक आवाज़ करने लगता हो, चों चों की आवाज़ आती हो, तो उसको कैसे हम सही करेंगे। तो सबसे पहले हम इस चक्के को खोल लेंगे बाहर, ये नट खोल के निकाल लेंगे इसको। उसके बाद आपको हमको बता रहे हैं कि उसमें कैसे सही करेंगे। उसको चक्का को खोल लेंगे, उसके बाद ये ड्रम प्लेट जो है इसको बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद इसको अंदर गर्दा हो जाता है इसका, जो ब्रेक शूज जो घिसता है तो उसका जो है पूरा कचरा उसी में रहता है, तो उसको हम साफ़ कर लेंगे अच्छे से। उसके बाद उसको खूब अच्छे से साफ़ कर लेने के बाद उसको हम बालू कागज़ लेके, जो बालू पेपर होता है उससे उसको अंदर का पूरा रगड़ लेंगे, उसका साफ़ कर लेंगे खूब अच्छे से। उसके बाद उसको जो है ब्रेक शू जो है देख लेंगे, ब्रेक शू को भी साफ़ कर लेंगे, ब्रेक शू को रगड़ लेंगे खूब अच्छे से। दोनों साइड का खूब अच्छे से इसको हम साफ़ कर लेंगे ब्रेक शू को। ब्रेक शू रगड़ने के बाद इसको रगड़ लेंगे। उसके बाद इसको हम सेट करेंगे, दिखाएंगे आपको कैसे सेट करते हैं इसको। ये देखिए दोनों तरफ का इसको हम रगड़ के साफ़ कर लिए हैं दोनों तरफ से। उसके बाद हम चक्का को लगाएंगे, आपको दिखाएंगे कैसे सेट किया जाता है इसको। इसको हम लगा लेंगे इसमें। चक्का खुला है दोस्तों, तो इसको हम ग्रीसिंग भी कर लेंगे, इसको निकाल लेंगे हम। इसको भी निकाल लेंगे और इस बेरिंग में जो है ग्रीस हम डालेंगे अंदर अच्छे से साफ करके। इसमें ग्रीसिंग करेंगे हम, इसको हम लोग ग्रीसिंग कर लेंगे। बेरिंग में ग्रीस अच्छे से भर लेंगे पूरा। ग्रीसिंग करके इसको हम लगा लेंगे, उसके बाद चक्का सेट करेंगे, आपको दिखा रहे हैं हम। इसको देख के खूब अच्छे से गांठ में बैठाएंगे इसको दोनों तरफ से। ये देखिए लग गया। उसके बाद एक्सल लगा के नट को हम टाइट कर लेंगे, इसको ठोक लेंगे एक्सल को। इसको हम एक्सल लगा लेंगे, उसके बाद नट को टाइट कर लेंगे। ये जो दिक्कत थी, ब्रेक नहीं लग रहा था और ब्रेक से आवाज़ आ रही थी, वो सब ख़त्म हो गई है।